हेलो दोस्तों, कैसे हैं? वेलकम टू नेत्रपाल मोबाइल फिक्सर। दोस्तों मेरे पास एक KE5 आया है, टेक्नो का फ़ोन है। ये भाई साहब का बेला बजाज से आया है फ़ोन। इसमें दिक्कत क्या था कि चार्जिंग पे लगाने पर बूट तो होता था लेकिन पूरा ऑन नहीं हो रहा था। उसके बाद में बैटरी निकालने फ़ोन को अगर चार्जिंग से निकाल लेने के बाद भी सेम प्रॉब्लम था, फ़ोन ऑटोमेटिक रीस्टार्ट हो रहा था। तो इसमें दिक्कत क्या था कि इसमें बैटरी का जो BMS IC होती है वो ख़राब थी, तो उसको हमने चेंज किया है भैया का और बना के दिया है। ऐसे ही आप भी अपने फ़ोन को रिपेयर करवा सकते हैं। आपकी स्क्रीन की दिक्कत है, कोई भी प्रॉब्लम है मोबाइल से संबंधित, तो हमारी शॉप नेत्रपाल मोबाइल फिक्सर कौड़िया बाज़ार गोंदा से संपर्क करें और हमारे यूट्यूब, फेसबुक और इंस्टाग्राम को फॉलो करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। धन्यवाद।